Good morning and namaste viewers. Today I am back with another video. Today my video is some troubleshooting solution. Now for the last few days I was watching this particular indicator is not working, and how you identify that there will be a hyper flash. Let me show you guys. If the indicator on the left hand side, I will see. Start recording. It's hyper flashing. In fact, sometimes it's working. Today it's working. Actually, the problem is sometimes it's working, sometimes it's not working. So the best practice is to change the bulb. There may be a loose connection at your holder position. So I will also clean it with the help of a WD-40. So let us first open it. ये left वाला जो indicator है वो बीच बीच में काम करना बंद कर देती है, तो इसीलिए ये indicator bulb को हम खोलेंगे और change करेंगे. और कभी कभी ये भी होता है, bulb आपका सही रहता है लेकिन holder point में कोई loose contact होता है, तो वो WD-40 देके उसको clean करेंगे. लेकिन the problem with this car is, in other cars you have a direct access from behind, whatever cars you are having, but in Tata you need to remove your bumpers, and that is a very difficult procedure. But you can do it at the service center, but suppose you are staying 50 to 100 kilometers away from your service center, and for a 20-30 watt bulb change, are you going to travel that distance? So if you know this particular procedure, अगर आपको ये procedure खुद करेंगे तो आप easily इसको change कर पाएंगे और ये bulb आपको local store में मिल जाएगा. I will show you everything. So let us first open the bumper. Very good. आँख checkup करेगा डॉक्टर. तो bumper open करने के लिए सबसे पहले इधर एक screw है. इस ये वाला, ये देखिए, यहाँ पर एक तो स्क्रू है, उस साइड से आप दिखा रहे हैं आपको, इधर एक स्क्रू है, पूरा बम्पर ना खोल के हम कोशिश करेंगे. ये जो प्लास्टिक वाला क्लैडिंग है, आई विल ट्राई टू रिमूव दिस प्लास्टिक क्लैडिंग and pull the bumper little bit in front of me, and if I get my hands over there. ये tough है ना? Tough कुछ नहीं है, positioning मिलना मुश्किल हो जाता है. Fiesta में भी ऐसा ही था, बहुत problem था. ना, लेकिन bulb replacement easy था, उसके लिए बम्पर खोलने का कोई जरूरी नहीं. तुम क्या सब कार को कार में ये अपने आप चेंज कर लेते हो ना? सर्विस सेंटर में जाते हो? नहीं, आप ये सब छोटा मोटा काम हम खुद कर लेते हैं. और एक बात आपको ये भी बताना है, अगर आप बम्पर खोल सकते हैं खुद, यू कैन, इफ यू कैन ओपन द बम्पर ऑन योर ओन, यू कैन रिप्लेस द हॉर्न्स, यू कैन रिप्लेस दिस साइड बल्ब्स. सो bumper opening procedure is a very important procedure if you own a Tata car, especially the Altroz. Easy car hota hai. Maruti mein bhi easy hai, Honda mein bhi easy hai. Now I will open these nuts. These are 10 millimeter sockets. Difficult will be to open this. For this you need a Torx screwdriver. I don't know whether I will get success or not. So many things needs to be opened up. तो एक बल्ब इसके लिए इतना खोलना होगा? हाँ, एक छोटा 20 रुपया बल्ब को निकालने के लिए इतना कुछ खोलना पड़ेगा हमको. स्क्रूज, यू नीड अ टॉर्क स्क्रू ड्राइवर. नाउ लेट अस चेक व्हिच इज द, this is the T40 size. Okay,
रिमेम्बर दैट। वीडियो करी মেকানিক্স গুলো করো ভিডিও ভিডিও করে না ভিডিওতে কি করো মানে লোককে শেখাই আর কি ও লোককে শেখাও হাউ টু অপারেট দিস অল দোজ মেশিনস ভেরি গুড কোথায় দাও ইউটিউব আমার দিও তো দেখবো তোমার ইউটিউবটা লেখবে সুপার সাইবার এই যে এটা লেখা সাইবার লেখা হ্যাঁ সুপার সাইবার অটোমেটিক অ্যান্ড ট্রাভেল টাইপ করবে যেরকম রান্না টাইপ করো জানি আমি টাইপ করি আমি জানি কম্পিউটারে আমি কোন তাহলে তো তুমি সব জানো আমি তো কম্পিউটার অলওয়েজ করি তাহলে ওইটা দেখবে টাইপ করলে সুপার সাইবার না সুপার সাইবার অটোমেটিক করো নাও ইউ নিড টু রিমুভ অল দিস রিভেটস প্লাস্টিক রিভেটস ফর দিস আই হ্যাভ পারচেজড দিস টুল ইফ ইউ ডোন্ট হ্যাভ দিস টুল স্টিল ইট ইজ নট আ ইস্যু বাট ইট উইল হেল্প ইউ টু remove this rivets without breaking it that is one advantage mas success ho gaya aur ek idhar hone se aapka fayda kya hota hai isko tootne ka koi chance nahi rehta hai plastic wala hai na isse na mas sab pass khul diya bas एक टूल खो जाने से भी हो जाएगा बस टिक टिक करने से देखो फट जाएगा तो बस हो जाएगा बाबा तो प्रेशर दिल कितना कॉम्प्लिकेटेड है ये जो वाला ऐसे ऐसा कर देते कोई चांस ही नहीं है आपको ये पूरा खोलना पड़ेगा अभी देखना पड़ेगा नाउ वी नीड टू सी हाउ द हेडलाइट हैज बीन फिट Okay, these are the connections for your fog lamps. We नीचे जो screws है वो भी खोलना पड़ेगा बड़ा वाला पिचबोर्ड लाने से होगा नहीं है देखिए रेट वाला काम पहले हुआ था कैसे खोलोगे दो तीन चार দাঁড়াও আগে দেখি কটা আছে আর এদিকে ক্লিপ আছে না ক্লিপ না স্ক্রু ক্লিপ স্ক্রু আছে এ বড় বড় আয়রন স্ক্রু আর ও বড় প্লাস্টিক স্ক্রু এগুলো কত নম্বর দেখি ওই যে ওখান থেকে ওই ইয়েটা এনে দাও তো So I have opened all the screws. This one. Then. All. अगर कैसा पैसा बचाओगे तुम? वाह बस खोल गया फिर.
चूहे ने क्या कर दिया सब खुलते हैं भाई। अब देखो ये लाइट निकालने के लिए ये हमको सारा खोलना पड़ेगा, ये भी खोलना पड़ेगा। ये गुले का अलग रखता है रेगुलेटर। खोल जा। So you have three nuts. One. Here is another one, two. And here is another one, three. तो ये प्रोसीडियर भी आपका हेडलाइट रिप्लेसमेंट में भी सेम प्रोसीडियर। यू कैन बाई द हेडलाइट फ्रॉम बुडमो और फ्रॉम द मार्केट एंड यू कैन डू दिस प्रोसीडियर एट होम एंड इट्स वेरी इजी। वेरी इजी If you have some technical aptitude and you are a do-it-yourself guy like me, आप खुद ये भी कर सकते हैं। ज़्यादा कुछ करने का ज़रूरी नहीं है। हाँ, थोड़ा लेबोरियस तो है ही। लाइट निकल गया। इधर देखिए, वो आपका बल्ब गलत रख दिया। अब देखिए, हम ये लाइट को चेंज करेंगे। लाइट आ गया। इधर तो ठीक ही देख रहा है लेकिन फिर भी ओ देखिए इधर कार्बन डिपॉजिट आ गया। हम क्या, हम तो साफ कर देते हैं, साफ कर देते हैं। इधर तो धूल मैल जो है वहाँ काम है सफाई का, सफाई वाला औरत है। चेंज नहीं किया वो न्यू लैंप आप खरीदेंगे। आपको ये चीज़ याद रखना है, दीज आर 1156 लैंप्स में आपको 1141 मिलेगा। 1141 में आपका प्रॉब्लम कुछ नहीं होगा, थोड़ा सा ल्यूमेंस कम होगा, लाइट कम होगा। हाँ, थोड़ा सा लाइट कम होगा। क्या पुराना वाला ही लगा? नहीं, नया वाला ही लगाएंगे हम। WD-40 देके कॉन्टैक्ट को क्लीन कर दिया और जब खोले हैं इसको भी हम आपका LED में कन्वर्ट कर देंगे। तो LED बल्ब्स भी खरीद के लाया है मैंने। तो हम ये खोलने वाला चीज़ है भी नहीं तो वो भी LED में कन्वर्ट कर देंगे। इतना पसीना हो रहा है, इतना 42 है कोलकाता में, 42 डिग्रीज है तो आप समझ ही सकते हैं। Osram brand and very tried and tested. I have price? Around 400 से कुछ कम है, 386 कभी 350, it depends from time to time. वो भी हम change कर देंगे। इसका एक polarity का issue रहता है तो वो आपको देखना पड़ेगा। इन LED देयर इज अ पोलारिटी इशू सो यू नीड टू रिवर्स द कनेक्शन इफ इट इज रिक्वायर्ड। तो ये लॉक हो गया। अब हमें टेस्ट करना है जो ब्लिंकर्स, नया वाला बल्ब भी दिया है, एक बार चेक कर लेते हैं। हम्म,
तो अभी इसको थोड़ा फिक्स करके उसमें जाएंगे हम। तुम्हें काम करने में तुम्हारा वही इंटरेस्ट है, तुम्हारा जो फ्रेंड है बस सब्सक्राइबर है वो तो छोटा है जैसे तुमसे, वो तो क्या बोलता है अभी सब में थोड़ा सा ग्रीस दे दे रहे हैं सो दैट रास्टिंग इशू नहीं होता है। अच्छा ना তোমার এটা একটু খুলতেই হতো। আগে এক এক করে সব স্ক্রু লাগানো হবে। আরে এ ওয়ালা সব নিচে ওয়ালা কা হ্যাঁ গাড়ির কিছু হয়নি, এটা আলো বদলানো হচ্ছে। এসব ফাইভ স্টার গাড়ি একটা আলো বদলানো মানে গোটা গাড়ি খুলে ফেলা। রেখে এসছি না है, हम देखते हैं। ठीक है फिर भी अच्छा एक बार चेक कर, बस ठीक है बंद कर दो। तो ये भी हो गया, अभी इसको रीअसेंबल करना है। आई नीड टू रीअसेंबल इट। रीअसेंबलिंग इज द मोस्ट डिफिकल्ट जॉब। और ये वाला जॉब कॉर्नर वाला ही जगह कॉम्प्लिकेटेड बस। परफेक्टली कर दिया, कोई सी गैप नहीं है। यू कैन सी दिस थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट व्हाइल रीइंस्टॉलिंग द बम्पर। तो ये काम हो गया, अभी ऑल स्क्रूज फिट करेंगे, रीइंस्टॉल ऑल द क्लिप्स। अंकल को तो क्या हो गया, बस आंटी ने नहीं सोया लेकिन अंकल तो एकदम माटी में सो गया, एकदम मिस्त्री हो गया। ये जो साइड वाला स्क्रू, आई हैव फिटेड द साइड स्क्रूज आल्सो। देखो पेंट, देखो सर के और अंकल का क्या हालत हो गया, एकदम मिस्त्री हो गया। बस इतना हॉट बाहर में, इतना गर्मी तो बंद हो जाता है वीडियो। तो हो गया अभी, तो फाइनली आई हैव बीन एबल टू कंप्लीट द जॉब। आई हैव फिटेड सक्सेसफुली द एंटायर बम्पर, ऑल द स्क्रूज बिलो। नाउ तो तुम्हारा चेहरा देखो। द जॉब इज वर्थ टेकिंग सो मच ऑफ ट्रबल, रिमूविंग द बम्पर, रिफिटिंग द बम्पर। आई विल से इट्स यस फॉर दोज हु हैव सर्विस सेंटर्स क्वाइट फार अवे, जिनका सर्विस सेंटर काफ़ी दूर है और एक बल्ब रिप्लेस के लिए इतना दूर जाना पड़ेगा। अदरवाइज व्हेन यू आर विजिटिंग द सर्विस सेंटर दे विल डू द जॉब।
आई हैव डन द जॉब सक्सेसफुली एंड आई एम वेरी हैप्पी। बहुत खुश है जो हम खुद कर पाया ये चीज, और आप भी कर सकते हैं इफ यू आर अ डू इट योरसेल्फ गाय लाइक मी। जरूर सब्सक्राइब कीजिए, अगर ये काम आपको अच्छा लगे लाइक देना ना भूलना। थैंक यू वेरी मच, बिकॉज योर लाइक हेल्प्स द यूट्यूब एल्गोरिथम टू एनहेंस आवर चैनल। थैंक यू वेरी मच एंड गुड बाय। नमस्ते।